So welcome back to my channel everyone. Today I'm going to talk about my HP Pavilion gaming laptop which is this one. Unboxing तो मैंने पहले ही कर दी थी पर इसमें कुछ खास मिलता नहीं है। एक आपका लैपटॉप मिलता है, उसके बाद एक पतली सी क्विक यूज़र गाइड मिलती है और एक चार्जर मिलता है 150 आउटपुट का। और तो बस ये लैपटॉप है। और मैं उससे पहले बताना चाहूँगा कि मैं गेमिंग लैपटॉप क्यों प्रेफर किया, उससे बिज़नेस लैपटॉप क्यों नहीं। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि गेमिंग लैपटॉप के प्रोसेसर अच्छे होते हैं तो वो जो काम कर सकते हैं वो एक बिज़नेस लैपटॉप नहीं कर सकते। नहीं, ऐसी थिंकिंग जिसकी है उसकी गलत है। बिकॉज़ मैंने अपने दोस्त के बहुत सारे मेरे दोस्त गेमिंग लैपटॉप रखे हैं। मैंने आसूस का टफ गेमिंग लैपटॉप यूज़ किया है, लेनोवो का राइजन यूज़ किया है, और जो मेरा दोस्त है उसके पास HP का एक बिज़नेस लैपटॉप है जिस पे उसमें भी हम लोग ने गेमिंग की है। तो सब हो जाता है, एडिटिंग हो जाती है अच्छे से। फिर भी मैंने गेमिंग लैपटॉप क्यों प्रेफर किया, बिकॉज़ आप जब गेमिंग, ऐसा नहीं कि मैं बहुत हार्डकोर गेमर हूँ या वो वैसा है कुछ, कोडिंग एडिटिंग सब उसमें हो जाती थी। तो उससे क्या होता था, उसकी लाइफ घट जाती थी। जो आपका लैपटॉप 5 साल अच्छे से चल जाता है, उससे इतनी हैवी गेमिंग करने से क्या होता था, उसकी बैटरी लाइफ पे तो असर पड़ता ही पड़ता था, बट उसके जो प्रोसेसर्स थे, जो उसके हार्डवेयर थे, उस पर भी बहुत इफेक्ट पड़ता है। जैसे कि गेमिंग लैपटॉप पे आप देखोगे कीबोर्ड, एक गेमिंग कीबोर्ड मिलता है, उसके लिए वो अलग कीबोर्ड खरीदता था। तो ऐसा कुछ था सीन। और मेरा लैपटॉप 74,000 रुपीज़ का है। जो जाहिर सी बात है, सबका एक अपना बजट होता है, वैसे ही मेरा भी था। मेरा भी 60-65 तक था, बट मैंने भी अपने बजट से ऊपर लिया, जो हर एक स्टूडेंट करता है या हर एक लैपटॉप जो खरीदता है वो करता ही है, थोड़ा सा अपने बजट से ऊपर चला जाता है ताकि थोड़ा सा अच्छा प्रोडक्ट मिल जाए। तो HP, सिंस HP थोड़ा कॉस्टली ब्रांड है, तो डेल उससे ज़्यादा कॉस्टली है। डेल का गेमिंग लैपटॉप अराउंड 80 से स्टार्ट होता है, तो 1-1.5-2 लाख तक जाता है। वैसे ही HP का गेमिंग पेविलियन होता है स्टार्ट 60-65 से और जाता है 1,50,000 तक जाता है। तो जो मेरा वेरिएंट है वो उसकी स्पेसिफिकेशन अगर आप देखो तो ये मॉडल है 15EC1050AX, और इसमें राइजन 5 यूज़ हुआ है, 4 सीरीज़ 460H। और इसमें सॉलिड स्टेट ड्राइव है, SSD 256 और 1 TB HDD है, और 8 GB रैम है, और जिसमें से 7.56 ही अवेलेबल है, कुछ वो था। और विंडोज़ 10 है प्रो, 15.6 FSD IPS डिस्प्ले है, और 250 निट्स की डिस्प्ले है, 144 हर्ट्ज की इसकी रिफ्रेशमेंट रेट है, जो इसे थोड़ी सी अदर गेमिंग लैपटॉप से थोड़ी सी अलग बना देती है। जितने भी मेरे दोस्तों के पास गेमिंग लैपटॉप है उसकी 60 हर्ट्ज की रिफ्रेशमेंट रेट है, बट इसकी जो 144 हर्ट्ज की है, बट ओनली फॉर राइजन 5 कोर i5 का जो मैंने प्रोसेसर वो देखा था, सेम कॉस्ट था, 74,000 ही था, उसमें 60 हर्ट्ज का रिफ्रेशमेंट रेट था, इसलिए मैंने उसको नहीं लिया। और इसमें जो ग्राफिक कार्ड है वो है GTX 1650 Ti ग्राफिक है, जो थोड़ा सा और अच्छा होता है, 4 GB। और सब में 60 आप देखोगे 1650 मिलेगा, बट इसमें 1650 है, जो धीरे धीरे इसकी कॉस्ट और बढ़ाने, ये सब चीज़ें हैं जो कॉस्ट बढ़ा देती हैं। स्पीकर इसका बहुत अच्छा है, B&O का सपोर्ट है इसमें, सो स्पीकर बहुत अच्छा है। बैटरी लाइफ बहुत अच्छी है। मेरे पास ये लैपटॉप 2 तारीख से है, मतलब 1 हफ़्ता हो गया मेरे पास रहते हुए, और इसमें मैंने भर के गेमिंग की, एडिटिंग की, भर के इसको इस्तेमाल किया है, तब मैं इसकी रिव्यू कर रहा हूँ। तो मुझे याद है, मुझे 4 आवर की बैटरी बैकअप मिल गई थी, गेमिंग करते हुए नहीं, सर्फिंग करते हुए। सिर्फ मैं यूट्यूब वीडियो सर्च कर रहा था, ऐसे बेवकूफ़ी कर रहा था, तो उसमें सिर्फ 4 आवर की बैटरी बैकअप मिल गई थी। वो उसके लिए बहुत सही, इसके लिए मैं बोलूँगा, क्योंकि मेरे पास जो उसका मेरे दोस्त का बताया, उसका बैटरी बैकअप 1 साल में, मतलब 1 घंटे का भी नहीं है, तो वो तो इसलिए मैंने आसूस नहीं लिया, आसूस लेनोवो, इसलिए मैंने ये सब नहीं लिया, वरना मुझे बहुत वरना मुझे बहुत सस्ता पड़ जाता। पर इसीलिए मैंने HP को प्रेफर किया। एक ब्रांड होता है, उसकी भी बात करूँगा कि क्यों मैंने HP प्रेफर किया, बिकॉज वाराणसी में HP के ही रजिस्टर्ड सेलर हैं, लेनोवो के नहीं हैं। तो और डेल का जाना नहीं था, डेल तो महंगा है, तो इसीलिए मैंने HP लिया, वरना लेनोवो और सस्ता पड़ रहा था, रजिस्टर्ड सेलर नहीं है, फिर उसमें फिर दिक्कत आती, तो फिर भागा दौड़ी करो। इससे अच्छा एक बार में अच्छे से इन्वेस्ट करो, ताकि क्योंकि 5 साल 6 साल आप इसे इस्तेमाल करोगे अच्छे से। सो ये नहीं कि कुछ साल बाद ऐसी चीज़ है कि आप इसे इतने दिन भर करते हैं, 24 घंटे इस पर लगे रहते हैं, तो इसीलिए ऐसी चीज़ है, इसलिए इसमें थोड़ा सा अच्छे से इन्वेस्ट कर दो ताकि बाद में ये दिक्कत ना दे। और ज़्यादा जल्दी अपडेट भी नहीं करना पड़ेगा, हमें लगता है 5 साल से पहले इसे अपडेट की कोई ज़रूरत होगी नहीं, जहाँ तक हमें लगता है। तो बहुत सारी बातें हो गई।
अब हम लोग करेंगे इसके इसकी कुछ बातें। इस ज़ाहिर सी बात है सबके प्रोज एंड कॉन्स होते हैं, इसके भी कुछ प्रॉन्स हैं तो कुछ कॉन्स भी हैं। तो वैसे ही तो जैसे कि सबसे बड़ा जो मुझे ड्रॉबैक लगा था उसका दैट, अगर हम लोग इसके फिजिकल ओवरव्यू की बात करें तो हल्का है, काफ़ी हल्का है। अगर मैं किसी और गेमिंग लैपटॉप की बात करूं तो पता नहीं क्यों हल्का है, पर हल्का है, ठीक है। और थोड़ा सा स्लीक देखो, इसकी अब डिज़ाइन भी देखो अगर, तो बहुत ही प्लेन, बहुत, इसे आप ऐसा नहीं है कि बस इसे गेमर्स यूज़ कर सकते हैं, आप इसे अपने ऑफिस भी ले जा सकते हो आप, मतलब एक क्लीन लुक है, ठीक है। और पीछे अगर आप देखो तो एक ग्रिल दी हुई है ताकि आपके लैपटॉप हीट ना हो, और इसमें 2 टर्बो फैन है, देखो टर्बो फैन भी हैं, पेविलियन की ब्रांडिंग है, और नीचे इसका जो भी वो सब है मॉडल नंबर लिखा हुआ है। इफ़ यू टॉक अबाउट द फिजिकल ओवरव्यू, प्लास्टिक बॉडी है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी की प्लास्टिक बॉडी है, आप देख सकते हो, और कोई भी बम्प नहीं है उसमें, और ना कि कीबोर्ड में बहुत ही स्टडी बॉडी है इसकी, अच्छी क्वालिटी की प्लास्टिक यूज़ हुई है। अगर लेफ्ट हैंड साइड की बात करें हम लोग तो आपको मिलता है एक चार्जिंग पोर्ट, उसके बगल में एक LED लाइट जो ब्लिंक करती है अगर वो चार्ज होता है तो, और उसके बगल में एक USB टाइप 2.0 पोर्ट मिलता है, विच इज़ ड्रॉबैक बिकॉज अब कौन यूज़ करता है 2.0। अगर हम लोग राइट हैंड साइड की बात करें, आपको राइट हैंड साइड में मिलता है सबसे पहले एक SD कार्ड स्लॉट, जो बड़े वाले SD कार्ड होते हैं उसके स्लॉट मिलते हैं आपको। उसके बगल में आपको मिलता है एक हेडफोन जैक और माइक्रोफोन का कॉम्बो, आप एक ही चीज़ एक बार इंसर्ट कर सकते हो। उसके बगल में मिलता है आपको एक USB टाइप C का पोर्ट, उसके एंड देन आपको मिलता है एक लैंड पोर्ट जो आजकल बहुत ही अनकॉमन है क्योंकि आपको वाईफाई 6.0 का सपोर्ट मिलता है और ब्लूटूथ 5.0 विच इज़ बेस्ट इन द लाइन, बेस्ट कॉम्बिनेशन है दोनों का। तो आपको उतना लैंड का इस्तेमाल नहीं होता आप लोगों को, इसलिए नहीं मिलता। उसके बगल में एक 3.2 पोर्ट विच इज़ ओनली वन, और उसके बगल में मिलता है एक HDMI का पोर्ट, एंड दैट्स इट। आपको बैक साइड अगर आप देखोगे तो पेविलियन ब्रांडिंग है, एयर आउटफ्लो का गैप मिलता है विच इज़ गुड कि आपका जो हीट नहीं होगी जल्दी बॉडी। एक अच्छा गेमिंग लुक भी है, और इसे आप 1 फिंगर से ऑन कर देखो, और इस चीज़ से मैं इम्प्रेस हो गया था बिकॉज अगर 1 फिंगर से हो जा रहा है, ओपन हो जाता है, तो मुझे बहुत कूल लगता है थोड़ा। आपको RGB लाइटिंग नहीं मिलती है, सिंगल बैकलाइट कीबोर्ड मिलता है विच इज़ पर्पल कलर, इसमें अभी समझ नहीं आ रहा है वरना बहुत अच्छा लगता है। आपको HP का असिस्टेंट चिप मिलता है जो HP के हर एक लैपटॉप में आपको मिल जाएगा लेफ्ट हैंड साइड। उसकी 144 हर्ट्ज़ की ब्रांडिंग मिलती है, आपको NVIDIA GTX की ब्रांडिंग मिलती है, उसके ऊपर RYZEN 5 की स्टिकर है, एंड B&O का भी सपोर्ट है जैसा कि उसने दिखाया है। आप स्पीकर ग्रिल आपको बहुत बड़ी मिलती है। आप अगर बेजल्स देखोगे तो नीचे साइड में बेजल्स थोड़ी सी बड़ी हैं ब्रांडिंग देने के लिए, वरना आप देखो राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड में बहुत पतली है, और ऊपर वेबकैम है इसलिए थोड़ा सा उसमें मोटा है, वरना आपको इसकी डिस्प्ले में कोई कमी नहीं दिखेगी क्योंकि आपको 41 की PI मिलती है विच इज़ पिक्सल पर इंचेस। तो चलो थोड़ा गेमिंग टेस्ट भी कर लेते हैं। हालांकि मैंने बहुत गेम्स खेले और मैंने स्ट्रीम भी किए हैं, 48 मिनट्स के मैंने स्ट्रीम किए, और थर्मल्स बहुत अच्छे हैं मेरे लैपटॉप के क्योंकि ज़्यादा हीट नहीं करते। मैंने गेम स्ट्रीमिंग एक साथ दोनों चल रही फिर भी ज़्यादा हीट नहीं होती थी। तो वॉलोरेंट मैंने इसलिए चूज़ किया है क्योंकि ये बहुत GPU बेस्ड गेम नहीं है, बहुत हाई ग्राफिक, बहुत हाई टेक गेम नहीं है ये। तभी FPS देखो 130 जा रहा है, मैं 144 हर्ट्ज़ पे फ्रिक्वेंसी पे खेलता हूँ, और स्ट्रीम जो होता है वो 60 पे होता है, इसलिए थोड़ा सा लैग देखने को मिलता है। अब से मैं 60 पे ही करूँगा, पर देखो ये गेम जो है ये देखो 131 की फ्रेम रेट चल रहा है, मतलब कि इट रिक्वायर्स मच। सो और बहुत लोग बोलते हैं यार 60 FPS से भी गेम ठीक ठाक चलते हैं, पर जब आप खेलोगे 144 हर्ट्ज़ पे तो आपको अंतर समझ में आएगा। और अगर यार गेमिंग टेस्ट हो रही है और सैन एंड्रियास ना हो तो कैसे समझ में आएगा। सैन एंड्रियास थोड़ा बड़ा गेम है, और जैसे कि आप ये COD वॉरजोन 110 GB का गेम है, वो COD वॉरजोन तो टॉप नॉच गेम है, उसे मैं सबसे हाई मानता हूँ क्योंकि वो बहुत GPU रिक्वायर्ड गेम है वो। और COD वॉरजोन भी मैं हाई ग्राफिक पे खेलता हूँ, तो आप समझ सकते हो कि कितना लोड पड़ता होगा GPU पे, कितना लोड पड़ता होगा लैपटॉप पे, पर सब ठीक ठाक चल जाता है। अब तक आप समझ गए होंगे कि क्या परफॉर्मेंस है, कैसी क्या है सब चीज़। और कुछ चीज़ें जो मैंने टेस्ट नहीं की होंगी वो आप कमेंट कर देना, तो मैं उसका भी वो भी टेस्ट करके डाल दूँगा। एंड प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू हिट लाइक एंड डू सब्सक्राइब माई चैनल। सो थैंक यू सो मच एवरीवन फॉर वॉचिंग। दिस इज़ तन्मय सिंह साइनिंग आउट।